अभी सोचा है हिचकी अचानक से क्यों स्टार्ट हो जाती है, चलिए समझते हैं। ये एक्चुअली तब होता है जब हमारा डायाफ्राम सडनली कॉन्ट्रैक्ट करता है और हमारे लंग्स में जल्दी से एयर एंटर करती है, तो उसी टाइम पर हमारे वोकल कॉर्ड जल्दी से क्लोज हो जाते हैं और एक साउंड आती है हिक, लाइक दिस। और ये एक्चुअली तब होता है जब हम जल्दी जल्दी खाना खाते हैं या फिर कार्बोनेटेड ड्रिंक्स, कोल्ड ड्रिंक्स पीते हैं या टेम्परेचर चेंज की वजह से। सो इन सिंपल लैंग्वेज वी कैन से दैट डायफ्राम मसल्स का सडन कॉन्ट्रैक्शन प्लस वोकल कॉर्ड क्लोज इक्वल टू हिक साउंड।